हेलो, वेलकम टू मेड इजी। बीइंग स्टूडेंट, हमें सभी लोगों के साथ कभी ना कभी ऐसा हुआ है कि हमारे साथ सेम क्लास में कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी चीजें याद करने और याद रखने की स्पीड 10 times होती है, जो बहुत ही आसानी से कोई भी कंसेप्ट समझते हैं। नेक्स्ट क्लास में भी या बाद में भी उनको पहले लेक्चर के फॉर्मूले भी याद होते हैं, और हम जो चीजें पढ़ते भी हैं एग्जाम में वो रिकॉल नहीं कर पाते और सोचते रहते हैं कि क्या फॉर्मूला था, पढ़ा तो था पर टाइम पे याद नहीं आता। बहुत बहुत देर पढ़ने के बाद भी ऐसा लगता है कि कुछ भी याद नहीं। We've all been at that place when we have wished to be able to retain things for longer and study more effectively. तो स्टूडेंट्स के इसी कंसर्न को एड्रेस करने के लिए Made Easy has come up with this video on how to study effectively and learn faster. Actually, कोई टिप्स नहीं है, बस कुछ स्मॉल चेंजेस हैं जो आप अपने शेड्यूल में, स्टडी पैटर्न में, लर्निंग मेथड्स में कर सकते हैं और इंश्योर कर सकते हैं फास्ट लर्निंग। पहली गलती जो एस्पिरेंट्स करते हैं वो है टेक्स्ट बुक पढ़ने के तरीके में। डोंट रीड अ टेक्स्ट बुक लाइक अ नॉवल। टेक्स्ट बुक को नॉवल की तरह पढ़ना मतलब फर्स्ट पेज फर्स्ट लाइन से शुरू किया और पूरी बुक पढ़ डाली और फिर भगवान से दुआ की कि ये सब हमें याद रहे, कभी नहीं रहेगा। This scientific technique to read textbooks where you first get an overview of the chapter by flipping through it step by step before you actually start reading it to take notes. What you do is flip through each page of the book to look at the chapter you're going to go through. Look at all the pictures, graphs, diagrams, bar graphs, etc. and also the number of words that the author has incorporated and how he has placed them. Generally, any textbook will provide for a quiz or questions at the end. Read the quiz to see what you need to look for. ये बहुत ही important practice है, because this is how your brain works. अगर उसे पता हो कि आप actually किस चीज़ का answer ढूँढ रहे हैं, what you actually want to know, it will work for it. Before you actually go through the chapter, it is important to know that what you are going to get from the chapter. Now what you do is scroll back to the beginning and read only the bold prints. These bold prints tell you about the breakdown of information in the chapter. So now you have an idea that how all this stuff fits together. Before you finally start to read the chapter now, just go through the first and last sentence in each paragraph. Pehli line aapko ek introduction ya overview batati hai, whereas the last sentence helps you sum it up. So this entire practice is not for comprehension, but just introduction. So even if you cannot connect dots as of now, you at least have a map of all the dots. You've got a preview of coming attractions and brain is thus set up for the coming information. इसके बाद आप बुक को एक्चुअली पढ़ के नोट्स बना सकते हैं। इस तरह आपको कोई भी बुक को एक बार ही पढ़ना पड़ेगा। कुछ लोगों को ये बहुत ज्यादा काम लग रहा होगा, but tell me, compared to what? Rereading a book multiple times and getting bored? The process may be slower but is many folds more effective than traditional reading. Next है plan before you study. आपका जो दिमाग है वो most efficient होगा जब आप पहले से अपना day plan करेंगे, जब आप वो करने वाले हैं वो उसको पहले से पता होगा। If you follow a consistent schedule throughout your preparation, that is when you can utilize your brain the maximum for effective and fast learning. अगर आप कभी भी उठा के कोई बुक पढ़ने लगे, कभी कोई टेस्ट दे दे, कभी कोई सब्जेक्ट प्रैक्टिस करने लगे, your brain is not going to soak it in. If you mind map your study schedule for the evening in afternoon itself, यानी अगर आप पहले से ही डिसाइड करें और उसी के अकॉर्डिंग अपना शेड्यूल एग्जीक्यूट करें, तो यू कैन यूटिलाइज योर ब्रेन द मैक्सिमम। इवन व्हेन यू स्टडी, डोंट लेट इट बी मोनोटोनस, मिक्स एंड मैच। ऑलवेज कीप योर स्टडी शेड्यूल अ मिक्स ऑफ प्रैक्टिसिंग क्वेश्चंस, लर्निंग थ्योरी एंड रिवाइजिंग ओल्ड सब्जेक्ट। अगर आप एक ही सब्जेक्ट पढ़ेंगे या सिर्फ थ्योरी या सिर्फ क्वेश्चंस करेंगे, दैट क्रिएट अ स्टेट ऑफ मेंटल एग्जॉशन। A mixture of all this will prove better. Further, try to keep learning or memorizing part towards the start of your schedule, followed by revision of an old subject, and towards the end of your study session, you can keep time for practicing questions. अब अगर बात करें भूलने की, तो पहले ये एक ग्राफ देखते हैं। इसका नाम है the Ebbinghaus forgetting curve.
जिसके अकॉर्डिंग 42% ऑफ द इंफॉर्मेशन इज लॉस्ट विद इन 20 मिनट्स ऑफ द लर्निंग विच मीन्स दैट विद इन एन आवर ऑफ वॉचिंग दिस वीडियो 56% ऑफ द गेन नॉलेज वुड ऑलरेडी बी लॉस्ट. अब इसका करे क्या. सो रिपीटिशन इज द मदर ऑफ लर्निंग. वी यूज इंटरवल फॉर मेमोरी रीइंफोर्समेंट. अगर आप लेक्चर का या अपने नोट्स का इमीडिएट रिवीजन या फर्स्ट रिवीजन इमीडिएटली आफ्टर द क्लास विद इन 24 आवर्स करें, सेकेंड रिवीजन विद इन 48 आवर्स, थर्ड रिवीजन विद इन 1 वीक एंड नेक्स्ट रिवीजन एनी टाइम विद इन 1 मंथ कर लें, तो ज्यादा चांसेस है कि कोई भी कंसेप्ट आपको लाइफ लॉन्ग याद रहेगा. पर यहाँ रुकना नहीं है. जो भी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी गेन कर लिया है उसको भी यूज करना है टू गेन न्यू इंफॉर्मेशन नोन एज द मेथड ऑफ लोकाई. लर्निंग न्यू सब्जेक्ट्स बाय मेकिंग कनेक्शंस एंड एसोसिएशंस विद सब्जेक्ट दैट यू ऑलरेडी स्टडीड हेल्प्स रिटेन एंड लर्न न्यू इंफॉर्मेशन. द ब्रेन फाइंड्स एप्रोप्रिएट रूट्स एंड स्पेसेस टू फिट न्यू इंफॉर्मेशन व्हेन इट इज एसोसिएटेड विद द एग्जिस्टिंग नॉलेज. नेक्स्ट वी कम टू द शेड्यूल, दैट इज व्हाट टू डू व्हाइल यू सिट डाउन टू स्टडी. तो एक इम्पॉर्टेंट आदत तो है टू ड्रिंक अ लॉट ऑफ वाटर एंड स्टे हाइड्रेटेड, दैट हेल्प्स योर ब्रेन. एंड नेक्स्ट इज टू टेक अ ब्रेक. पढ़ाई हमेशा स्मॉल चंक्स में करें, 25 to 30 मिनट्स के. उसके बाद 5 मिनट्स का ब्रेक लें जिसमें उठ के थोड़ा स्ट्रेचिंग करें, वॉक करें, पर फोन को टच ना करें. उसके बाद फिर से 30 मिनट्स का एक स्टडी सेशन लें और फिर 5 मिनट्स का ब्रेक लें. ऐसे 3 स्टडी सेशंस के बाद आप एक ब्रेक 10 मिनट का लें जिसमें आप आंखें बंद करके लेट जाए. दिस इज अ वेरी फेमस साइंटिफिक टेक्निक यूजिंग विच यू कैन स्टडी फॉर इवन 6 to 8 आवर्स टुगेदर विदाउट फीलिंग एग्जॉस्टेड और टायर्ड. सी लॉन्ग आवर्स ऑफ स्टडी आर नॉट अ कंपल्शन. ऐसा नहीं कि आप 10-12 घंटे ही पढ़ेंगे रोज तभी आपका सिलेक्शन होगा. इट डज नॉट मैटर वेदर यू स्टडी फॉर 4 आवर्स अ डे और 12. What matters is the content that you gain in those study hours and how efficiently you fit that in your memory. So, a very knowledgeable person once said, the most effective way to do it is to do it. Stop thinking how to do it and just start working upon it. Make things important for your brain and let it know how important this is for you. Put in your best and you will see all the results working out in your direction. Stay motivated, stay hydrated and keep studying. Thank you. If you want Team Made Easy to cover more of such topics, you can write to us in comments. We'll surely work upon it. Thank you so much.